तो हमने भी यहाँ पे स्टॉप ओवर लिया है, और जहाँ पे स्टॉप ओवर लिया है ना, चलो रेडी हो जाओ तुम लोग। 3, 2, 1। राकापोशी मेरी नज़रों के सामने दुनिया का नंबर 3rd मोस्ट ब्यूटीफुल पीक। होती है यहाँ पे व्यू ऐसा आता है। रोड टू हुंजा, बट अभी अभी मुझे पता चला हम लोग ज़मीन से 25,000 फीट ऊपर है, विच मीन्स भाई वाह। जो मिले ना, क्या क्या सोचा था हमने साथ में, वादे तो मिल गए। हम जा रहे थे हुंजा तक। ये टूटा था पूरा। यहाँ पे 2 महीने पहले पानी के तेज़ बहाव की वजह से काफ़ी सारी जानें भी गईं, और हमें देखने को मिला एक डिज़ास्टर जो एक ब्रिज का था। इसकी ना एक लाइन हमने बंद की हुई थी ना, ऊपर से पत्थर आए ना, जब ग्लेशियर आया पानी आया ज़्यादा, वो पत्थरों ने फिर वो गिराया तो सारा देख के डर लग रहा है भाई, क्या तो थे तो नहीं कोई नहीं बचा तो सारा टूट गया। कितना मजबूत, लेकिन पानी के आगे पत्थर के आगे नहीं टिक सकता। फैमिली तो यार हम लोग आ गए। सासपुल्ला बहुत हाइट है यहाँ पे। फाइनली हुंजा पहुँच गए। तो हमारा ये होटल, वेलकम टू ओल्ड हुंजा इन। अब चलते हैं अंदर। एंटर होते ही सामने लॉबी है। आ जाओ। अरे कैसे हो? तो यहाँ पे इनकी लॉबी है, रेस्टोरेंट ओल्ड हुंजा इन एडवेंचर। ओके मैं सबको पूरा होटल दिखा रहा हूँ ओल्ड हुंजा इन। चलो आप स्टार्ट करो, सबको फ्लोर दिखाओ। साल तबने से भी ऊपर है किसी वहीं
अच्छी नहीं है। So this is the view. Rakaposhi up there. Now let's go to the other floor. अभी सारे सूटकेसेस फिलहाल से लॉट मेरा फर्स्ट था बता इसमें लोड है अब इस खाली थले आप दिखाइए सजा ये है वो ये सजा यहाँ पर सेल्फी की भी सीखे यहाँ से दूध सकते हैं हम आइए ना वेट मैं भी आ रहा हूँ हाँ दूधे कितने लाल वाली ऐसा हम तो दो व्यूअर्स तो बिठाए यहाँ पर व्यूअर्स बैठ रहे हैं अभी आप बताइए व्यूअर्स अच्छा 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 व्यूअर्स तो बिठाए हाँ कैसा लगता है मेरी का घूमते भी है आप अभी आगे दिखाए एक दिन का स्टे किया हम लोगों ने ओल्ड हुंजा इन के अंदर। उसके बाद हम लोग गए हुंजा दरबार। ड्यू टू सम सर्कमस्टांसेस हम लोगों ने चूज़ किया 4 and 5 स्टार होटल। सो हुंजा के अंदर हम लोग इस वक्त हैं हुंजा दरबार, द मोस्ट ब्यूटीफुल एंड लग्जरी होटल्स इन हुंजा। सो सीन ऐसा कि हमारा रूम है 110। चलो भाई हुंजा का आगाज़ करते हैं रात से और इस जूस के साथ। मैं इस वक्त हुंजा की गलियों में हूँ। ये रोड है पतली पतली काफ़ी, लेकिन ये मेन हुंजा नहीं है, ओल्ड हुंजा है। हमारा जो होटल है वो इस बार कुछ लग्जरी सीन्स हैं इसके। क्या हो गया कैमरे को यार। एनीवेज पहाड़ों के बीच में सामने हमारा ओल्ड हुंजा इनके अंदर होटल हुंजा दरबार, ये हमारा होटल। सो सीन्स आर डैट के लेके चलते हैं ऊपर आप लोगों को। पता नहीं कैमरा क्यों धोखा दे रहा है आज। भाई चढ़ाइयाँ बहुत हैं यहाँ पे, चढ़ाई पे चढ़ रहे हैं पैदल। सोचा ज़रा वॉक कर रहे हैं इधर। तो ये सीन्स ऐसे हैं कि थोड़ा भी नहीं, कुछ ज़्यादा ही लग्जरी सीन्स हैं। और शुरू से ही लग्जरी सीन्स हैं, लेकिन यहाँ पे आके सीन्स बढ़ जाते हैं। इसके बाद तो जाने लक्सेस, सांस फूल रही है उसको इग्नोर करो। ये हमारा होटल,
दिन के मनाजिर बोलते हैं ना उर्दू में, वो दिखाएंगे आप लोगों के दिन में। रेडी हो चुका हूँ, तो अभी हम लोग जा रहे हैं डिनर पे रात के हुंजा में। पीछे व्यू तो चेक कर रहे होगे तुम सारे। और